इंग्लिश प्लैनेट भागलपुर आपकी सेवा में सतत प्रयत्नशील है. This channel aims at helping you to learn English and use it practically to qualify in competitive examinations the world over. We wish you all the best for your bright future. द डैफोडिल्स कविता विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा सन 1804 के आसपास लिखी गई कविता है. उनका जन्म लेक डिस्ट्रिक्ट में हुआ जो उत्तर पश्चिमी इंग्लैंड में है. वो ग्रामीण इलाका झीलों और पहाड़ियों से भरा है जिसे कवि ने कलमबद्ध किया है. यह कवि के द्वारा किया गया प्रकृति का एक कुशल चित्रांकन है जो विश्व प्रसिद्ध हुआ. यह प्रकृति पर लिखी हुई एक उत्कृष्ट कविता है जिसमें कवि डैफोडिल्स के नाम के फूलों का वर्णन करता है कि कैसे ये कवि को खुशियों से भर देती हैं. इस कविता के 3 मुख्य बिंदु हैं. प्रथम, यह प्रकृति की बातें करता है. दूसरा, यह कवि के खुद के विषय में बताता है. जो तीसरा एस्पेक्ट है वह यह है कि कविता में कवि की प्रकृति के साथ संबंध को स्पष्ट रूप से परिलक्षित करता है. हम देखते हैं कि द डैफोडिल्स कविता जो विलियम वर्ड्सवर्थ ने रचा है यह 4 पैराग्राफ्स में है. ये कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं जो हमारी इस कविता में आपको यदाकदा मिलेंगे. आइए अब हम कविता शुरू करते हैं. I wander lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. इन पंक्तियों में कवि वर्ड्सवर्थ अपनी तुलना बादलों से करते हैं. वह कहते हैं कि वे भी उसी तरह घूमने के उद्देश्य से इधर उधर भटक रहे थे जिस तरह की बादल घाटी और पहाड़ी के ऊपर तैरते हैं. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. वर्ड्सवर्थ आगे कहते हैं कि भटकते भटकते वे एक ऐसी जगह पर पहुंचे जहां अचानक उनकी नजर सुनहले डैफोडिल्स के झुंड पर पड़ी. Beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. ये सुनहले डैफोडिल्स एक झील के किनारे खिले हुए थे पेड़ों के नीचे, और ये सारे फूल मध्यम हवा के झोंके में मानो फड़फड़ा रहे थे, नाच रहे थे. Continuous as stars that shine and twinkle on the Milky Way. कवि यहाँ असंख्य फूलों को एक साथ खिला देखता है तो उसे आकाशगंगा की याद आ जाती है. तब वह फूलों की तुलना उन अनगिनत सितारों से करता है जो आकाशगंगा यानी मिल्की वे में एक साथ झिलमिलाते हैं. They stretched a never-ending line along the margin of a bay. ये सुंदर फूल झील के किनारों पर एक सीध में कभी न खत्म होने वाली कतारों में फैले हुए थे. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. कवि यहाँ कहता है कि एक ही नजर में मैंने 10,000 फूलों को देखा. अब यह पक्की बात है कि फूलों को तो उसने गिना नहीं है, तब ये 10,000 का दावा गलत भी हो सकता है. पर कविता की रचना में यानी कविता लिखने समय कवि को यह छूट रहती है कि वह कविता की लयबद्धता बनाए रखने के लिए कुछ शब्दों का हेर फेर कर सके. उसे भी इस बात का ख्याल रखना पड़ता है कि अर्थ और कविता के उद्देश्य के साथ छेड़छाड़ ना हो. कवि आगे कहता है कि ये 10,000 फूल हवा में अपना सर उछाल उछाल कर नाच रहे थे. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. झील में उठ रही लहरें भी हवा के सहयोग से फूलों के बगल में नाच रही थीं, पर इन फूलों ने उन चमचमाती लहरों को भी उल्लास में पीछे छोड़ दिया. A poet could not but be gay in such a jocund company. प्रकृति के इस खुशनुमा साथ में कवि भी आनंद से भर गया. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. वह कहता है कि मैं देखे जा रहा था, पर यह नहीं सोचा कि इस दृश्य ने मुझे यानी कवि को क्या आनंद का धन दे गया. For off when on my couch I lie
in vacant or in pensive mood. पहले के 3 पैराग्राफ्स के वर्णन में कवि प्रकृति के बीच में है, पर अब वह अपने घर वापस आ गया है। अब कवि कहता है कि अब जब मैं यानी कवि अपने सोफा पर लेटा हुआ हूँ, विचार शून्य या चिंताग्रस्त मन के साथ। They flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude. तब ये फूलों की क्यारियां, झील, बादल, पहाड़ और तब वहाँ के दृश्य मेरे अंतर्मन की आंखों पर दिखाई देते हैं, जो मेरे खालीपन को आनंद से भर देता है। And then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. इन दृश्यों को फिर से याद कर मेरा यानी कवि का दिल आनंद से भर जाता है और डैफोडिल्स के साथ नाचने लगता है। आप कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक बटन दबाएं। इससे हमें आपके सकारात्मक रिस्पॉन्स से खुशी मिलती है और इसे अपने दोस्तों और सहयोगियों के बीच में शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इससे लाभ मिल सके। हमारे संस्थान में कॉम्पिटिटिव इंग्लिश, ग्रामर और स्पोकन इंग्लिश की अलग से तैयारी कराई जाती है। कृपया मोबाइल नंबर 7488615161 पर संपर्क करें। धन्यवाद।